अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज एक और नई वीडियो के साथ, एक और इनक्यूबेटर के साथ इस वीडियो में हाज़िर हूँ। तो आज जो इनक्यूबेटर आपके सामने खुला है, ये आप देख सकते हैं। इसका मॉडल नंबर मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। ये वोल्टेज और कुछ इसकी ये सूरत हाल है। तो इसमें भी बेसिकली पावर का ही इशू है। यूनिट को मैंने खोल लिया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। तो मैं अभी इसको आपको पावर ऑफ करके दिखाता हूँ। कैमरे को मैं फिक्स कर लेता हूँ ज़रा, ताकि मैं आपको चेक करा सकूँ। ये है इसकी मेन की वायर्स। तो ये मेन की लीड्स आ गई। मैं इसको आपको आगे दिखाता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं कि यूनिट में किसी किस्म का कोई इंडिकेशन या कुछ शो नहीं हो रहा। यूनिट डेड है। तो अभी मैं इस यूनिट को ओपन कर लेता हूँ। इसका ये कार्ड बहुत छोटा सा कार्ड है। तो ये 4 पेज लगे हैं। इसको मैं ओपन कर लेते हैं। ये कार्ड हमारा आ गया है बाहर। तो ये 2 मेन की लीड्स हैं जो आ रही हैं, और ये इस कार्ड के ऊपर ये इसका पावर सप्लाई का यूनिट लगा हुआ है। तो इसमें बज़ाहिर पावर सप्लाई के अंदर कुछ भी मसला नहीं लग रहा। बज़ाहिर कुछ भी नहीं है इसके अंदर। अभी इसके अंदर ये मेन का फ्यूज़ लगा हुआ है। इसको हम चेक कर लेते हैं मीटर से। मेन वाल में सोल्डरिंग आयरन को ऑन कर लेता हूँ। अगर कुछ चीज़ हमें सोल्डर करनी पड़े तो इसमें मैं फिर सोल्डर कर लेंगे। तो ये मेन की 2 लीड्स हैं जो ये ब्रिज लगा हुआ है इसके अंदर। यहाँ पर मैं जूम इन करके कैमरे से आपको दिखाता हूँ ताकि कुछ चीज़ें क्लियर हो जाएं। ये नीचे करके यहाँ पर ये इसका ब्रिज रेक्टिफायर है। पिछली साइड पे ये ब्रिज रेक्टिफायर है। तो हम इस लीड को बारी बारी हाथ पर लगा के इसमें ब्रिज पे चेक कर लेते हैं। मीटर को मैं कोशिश करूँगा आपके थोड़ा सा एंगल चेंज कर दूँ। मैं ये देख लेते हैं। ये पॉइंट आ रहा है इसमें। यहाँ पर अब दूसरी वायर में लगा रहा हूँ। कैमरे में जूम इन किया हुआ ताकि आपको कुछ चीज़ें नज़र आ जाएँ। दूसरी वायर यहाँ पर नहीं आ रही। ये फ्यूज़ लगा हुआ है। फ्यूज़ पे आ रहा है ये पॉइंट। फ्यूज़ का अगला सिरा भी ठीक है। फ्यूज़ का अगला पॉइंट आ रहा है, लेकिन फ्यूज़ से हमारे इस कार्ड पे नहीं आ रहा पॉइंट। इसका मतलब यहाँ कोई ये इसका पैड यहाँ से पुल आउट हो गया है, डैमेज हो गया है। अभी हमने यहाँ से एक जंपर लगा के इसका यहाँ कनेक्शन बनाना है। तो काविया मैंने ऑन किया हुआ अभी इसमें। थोड़ा सा मैं जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आपको चीज़ें कुछ सही से नज़र आ जाएँ। मैं आपको दिखाता हूँ। सप्लाई में ये आप देख सकते हैं, ये पैड इसका प्रिंटेड सर्किट बोर्ड का ये पैड जो पीसीबी का ये उखड़ा हुआ है, जिसकी वजह से ये जो एक लाइन है इसकी वो यहाँ पर नहीं आ रही। तो इसको मैं कनेक्ट करता हूँ। छोटा सा पीस है जो हमें तार का जंपर डालना है हमने एक। अभी ऑन हो चुका है। मैं वाइट इन हो गई है। अभी यहाँ आराम से हम सोल्डर करते हैं इसको, और इधर से इस पॉइंट को जोड़ते हैं। ये पॉइंट हमारा सोल्डर के पे कर लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं ये पॉइंट यहाँ पर लिंक हो चुका है। अब इस राइट वायर को मैं जो पहले यहाँ पर हमें शो नहीं है उसको दोबारा रिकन्फर्म कर लेते हैं ताकि क्लियर हो जाए पॉइंट। तो इसको आप पावर अप करते हैं, ये पॉइंट नहीं आ रहा था। अभी आप देख सकते हैं कि ये पॉइंट यहाँ आ रहा है, कनेक्टिविटी यहाँ शो हो रही है। चैनल वाले को दोबारा चेक कर लेते हैं इस ब्रिज के ऊपर। तो ये लो भी यहाँ पर कनेक्टिविटी शो कर रही है। तो मैं इसको पावर ऑफ करके फिर आपको चेक कराता हूँ। मेन की तार हमारी लगी हुई है सीरीज़ में। ये पॉइंट ये जो दो वायर है ये बेसिकली सीरीज़ में बल्ब एक लगा हुआ है, इससे हम कनेक्ट करते हैं। तो अभी आपको शो कराते हैं इसमें। तो ये यूनिट जैसे कि आप देख सकते हैं ऑन हो चुका है। अभी ये एरर दे रहा है कि टेम्परेचर लो है, इस वजह से वो बाज़र आ रहा है, लेकिन हमारा यूनिट इज़ वर्किंग प्रॉपरली। ओके हो गया। अभी मैं इसको बंद करके फिर आपको चेक कर रहा था। उतार लेते हैं ऐसे कर लेते हैं। हो गया। इसके स्क्रू साइड के फिलहाल दोस्तों आगे मैं बात क्या आपको ऑन करा के चेक कराता हूँ इसको। टेम्परेचर जैसे ही इंक्रीज़ करेगा तो ये इसका अलार्म चला जाएगा। बंद कर लेते हैं यहाँ से। तो ये आप देख रहे हैं कि इसका हीटर ऑन हो चुका है और ये टेम्परेचर इसका इंक्रीज़ कर रहा है आहिस्ता आहिस्ता। और यहाँ पे इसका सेट टेम्परेचर है 29। तो ये थी वीडियो दोस्तों। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और बेल
आइकॉन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।